काजल मुझे धोखा देकर मत जाओ। हट भिखारी कहीं के, तेरी औकात नहीं है मेरा बीएफ बनने की। देख इसके पास 5 लाख की बाइक है, अगर तुझ में दम है तो एक सुपर बाइक बना कर दिखा। काजल की बच्ची तुझे छोड़ूंगा नहीं मैं। आज मेरी काजल मुझे छोड़कर उस राजू के साथ चली गई, लेकिन जाते जाते उसने मुझे सुपर बाइक बनाने का चैलेंज दिया है और आज लास्ट में इन लकड़ियों से ऐसी सुपर बाइक बनाऊंगा कि वो भी मेरे पीछे भागेगी। हम बचपन के कितने अच्छे दोस्त थे, लेकिन आज उस काजल ने इस सच्ची दोस्ती को तोड़ दिया। चलो जब तक मैं सुपर बाइक के पहिए और सीट बना रहा हूँ, तब तक आप सभी लोग इस प्यारे से सवाल का जवाब कमेंट में जरूर बताना। क्या मेरी तरह आप भी मानते हो कि भगवान सच में होते हैं? तो सच्चे दिल से इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तो चलो हमारी सुपर बाइक उड़ने के लिए तैयार है। ये देख राजू के बच्चे, मेरी सुपर बाइक। अब तुम दोनों मुझसे दूर रहना और काजल तू भी। अरे हट राजू के बच्चे, श्यामू रुक जाओ, रुक जाओ।